बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। आज की इस वीडियो में हम बीफ कलेजी कबाब बनाएंगे। चलें देखते हैं इसमें किन किन चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है और ये कैसे बनते हैं। कबाब 1 किलो, लहसुन अदरक, सब्ज़ मिर्च 6 अदद, टमाटर 1 अदद, आधा चम्मच नमक, आधा चम्मच हल्दी, 1 चम्मच सुर्ख मिर्च, 1 अदद बड़ा प्याज, थोड़ा सा हरा धनिया और 1 टीस्पून काली मिर्च। प्याज बारीक बारीक काट लें। टमाटर बारीक बारीक काट लें। लहसुन अदरक का पेस्ट बना लें। अदरक बारीक बारीक काट लें। सब्ज़ मिर्च काट लें। धनिया काट लें। कढ़ाई में 100 ग्राम के करीब घी डालें। घी गर्म हो गया। घी में लहसुन अदरक डालें। लहसुन अदरक ब्राउन हो रहा है। नमक मिर्च हल्दी डाल दें। उसके बाद इसमें टमाटर डाल दें। सब्ज़ मिर्च डाल दें। कलेजी डाल दें। प्याज डालें। पाँच 10 मिनट तक इसे इसी आंच पे, हल्की आंच पे हिलाते रहें और इसे भूनें। इसे अपने ही पानी में पकने दें। अगर आप समझते हैं कि पानी कम है तो आधा कप पानी डाल लें। इसके ऊपर ढकना दे दें। 5-10 मिनट के लिए दम लगेगा इसको और ये पकती रहेगी। 10 मिनट के बाद इसका ढकना उतारेंगे और देखेंगे कि इसमें कोई कमी है तो इसे खुले पानी में पकने देंगे। अभी ये कलेजी तैयार हो गई है। इसको नीचे उतार लेंगे और नीचे उतारने से पहले इसमें थोड़ी सी ब्लैक पेपर, काली मिर्च मिला लें और सब्ज़ धनिया डाल दें।
घी अलग हो गया है, बीफ कलेजी तैयार है। बहुत ही मज़ेदार बीफ कलेजी कबाब बने हैं। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कीजिए, दोस्तों और फैमिली मेम्बर के साथ शेयर कीजिए, हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।